हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और आज मैं बनाने जा रही हूँ बेसन का लिक्विड हलवा, जो कि सर्दी और जुकाम के लिए बहुत अच्छा होता है। इसके लिए मैंने 1 टेबलस्पून घी लिया है। ये घर पे बनाया हुआ देसी घी है। अगर आपको इसका लिंक चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे रही हूँ, आप चेक कर लीजिएगा। और आपको चाहिए इसके लिए 2 टेबलस्पून बेसन, 2 टेबलस्पून शुगर चाहिए आपको, और 1 ग्लास मिल्क आपको चाहिए। तो सबसे पहले एक पैन ले लीजिए और उसमें 1 टेबलस्पून घी डाल लीजिए और उसे गर्म होने दीजिए। जब आपका घी गर्म हो जाए तो सिम कर लीजिए अपनी गैस, और फिर डालिए इसमें 2 टेबलस्पून बेसन। तो आइए इसमें बेसन डाल लेते हैं। ये लीजिए 1 टेबलस्पून बेसन, और एक और टेबलस्पून बेसन हम इसमें डाल लेंगे। और अब इसे हम धीमी आंच पे ही रोस्ट करेंगे, बहुत ही फास्ट आंच नहीं रखेंगे, नहीं तो ये जल जाएगा। इसे स्लो आंच पे ही हम इसे रोस्ट करना है ताकि इसका अच्छा फ्लेवर आए, बिल्कुल इसी तरह से। ये देखिए, ये थोड़ा थोड़ा ब्राउन हो रहा है। इसमें से कच्चा नहीं रहना चाहिए, ये बिल्कुल भी कच्चा अगर रहेगा तो फिर बेसन का गंदा सा टेस्ट आएगा। तो अच्छे से मिक्स होना चाहिए। ये आपको खुद ही खुशबू से पता चल जाएगा कि ये कैसा हो रहा है। जैसे हलवा बनाते हैं उसी तरह से बनाना है ये, बट ये थोड़ा लिक्विड में रखना है। और 1 ग्लास दूध भी इसमें लगेगा। जितना आप दूध पीना चाहते हैं उतना ही दूध ले लें। गाढ़ा बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा दूध डालें, पर हमें ये लिक्विड करना है तो ज़्यादा दूध डालेंगे हम इसमें। और ये सर्दियों में बहुत सही रहता है, जिनको जुकाम या गला खराब कुछ भी हो तो ये बहुत अच्छी रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। अब देखिए थोड़ा सा ब्राउन हो गया था, तो मैंने इसमें 2 टेबलस्पून शुगर ले ली है। मैंने अपने अकॉर्डिंग ली है, जितना मुझे मीठा इसमें लेना है। आप भी अपने अकॉर्डिंग इसमें शुगर डाल सकते हैं। लाइक अगर आप 1 ग्लास मिल्क ले रहे हैं तो 2 टेबलस्पून शुगर इज़ इनफ। और बस इसे थोड़ा मिक्स कर लीजिए। और ये देखिए इस तरह से ब्राउन और अच्छी सी खुशबू आने लगे तो हम इसमें दूध डाल देंगे। और ये आप रात को सोने के टाइम ही लें, सुबह इसको मत लें, इसको पिए और फिर सो जाएं, क्योंकि रात के टाइम ही ये ज़्यादा इफेक्टिव होता है, क्योंकि गर्म भी होता है। इसे खाने के बाद आप आराम से सो जाएं। ये देखिए थोड़ा सा इसको इसमें मिक्स होने के लिए इस तरह से घुमा लीजिए। अब हम इसे पका लेंगे कुछ देर और ये जब थोड़ा सा गाढ़ा होने लगे तो आप समझ लीजिए कि ये रेडी है। और बस अब इसे हम प्लेट कर लेते हैं। ये आपका बिल्कुल तैयार हो चुका है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये आपका बेसन का लिक्विड हलवा बिल्कुल तैयार है। और जिसको भी आपके घर में जुकाम, सर्दी या गला खराब हो, उसे आप ये दे दें रात में, और ये बहुत इफ़ेक्टिव होगा। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और कमेंट में अपने फीडबैक ज़रूर दीजिए। थैंक यू।